नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो में। आज हम डिस्कस करेंगे क्यूपोला फर्नेस के बारे में। जो क्यूपोला फर्नेस है वो हमारी किस काम आती है और इसके कौन कौन से पार्ट्स हैं और कौन कौन से जोन्स होते हैं इसके अंदर। तो जो क्यूपोला फर्नेस है इसका यूज करते हैं हम, जो हमारा पिग आयरन होता है उसको कास्ट आयरन में कन्वर्ट करने के लिए इसका यूज किया जाता है। कास्ट आयरन के काफी तरह के टाइप्स इससे बनाए जाते हैं, तो पिग आयरन को कास्ट आयरन में कन्वर्ट करने के लिए इसका यूज किया जाता है, या हम कह सकते हैं कि जो आयरन है उसको पिघलाने के लिए इसका यूज किया जाता है। तो देखते हैं सबसे पहले इसके पार्ट्स कौन कौन से हैं। तो सबसे पहले नीचे इसको सपोर्ट के लिए दी जाती हैं लेग्स। ये हैं लेग्स। तो यहाँ पे ये लेग लगी होती हैं। नीचे यहाँ पे कास्ट आयरन का ये दरवाजा भी लगा होता है जो इसकी सहायता से बंद रहता है। इसके ऊपर यहाँ पे होता है सैंड बेड, इसको हम बोलते हैं सैंड बेड। सैंड बेड यानी कि मिट्टी का बेड। ये हमारा टेपर में होता है, तिरछाई में होता है, ताकि जो हमारा आयरन पिघले वो इसके ऊपर से बहकर इस होल के थ्रू बाहर आ जाए। जो ये होल है इसके थ्रू बाहर आ जाए, तो इसलिए इसको टेपर में रखा जाता है। तो वो बहकर बाहर इस होल के थ्रू हम उसको बाहर निकाल लेते हैं, जो हमारा मोल्टेड आयरन होता है, पिघला हुआ आयरन होता है। इसके बिल्कुल अपोजिट साइड पे यहाँ पे ये हमारा होता है स्लैग होल। ये है स्लैग होल। ये हमारा जो इम्प्यूरिटीज होती हैं उसके कारण जो मोल्टेड आयरन पे परत बनती है, तो उस स्लैग को बाहर निकालने के लिए इस होल का यूज किया जाता है। तो यहाँ से मोल्टेड आयरन को, पिघले हुए आयरन को बाहर निकाला जाता है, और इससे थोड़ी ऊपर अपोजिट साइड में ये स्लैग होल है, जिससे कि जो हमारी इम्प्यूरिटीज है, जो स्लैग है, उसको बाहर निकाला जाता है। उसके बाद बात करते हैं इसकी जो गोलाई होती है। इसका जो डायमीटर होता है वो हमारा लगभग 1 से 2 मीटर तक होता है। तो 1 से 2 मीटर का इसका व्यास होता है, और अगर इसकी हाइट की बात करें वो अपने व्यास की 3 से लगभग 5 गुना होती है। तो 3 से 5 गुना लगभग इस व्यास की ये हाइट होती है। जो इसका जो गोलाकार व्यास है इसको एक स्टील की चादर से ढक दिया जाता है, इसको हम शेल बोलते हैं। ये शेल होती है। तो ये स्टील की चादर से इसको चारों तरफ से कवर किया जाता है, और इसके अंदर होती है ब्रिक लाइनिंग। जो ये हमने इसके अंदर दिखाई है, ये है ब्रिक लाइनिंग। ब्रिक लाइनिंग यानी कि रिफ्रैक्टरी लाइनिंग भी आप इसको बोल सकते हैं। ये जो ब्रिक लाइनिंग है ये क्या काम करती है, जो हीट को अंदर कंटेन रखती हैं और भट्टी को गर्म रखती हैं। तो भट्टी को गर्म रखने में इनका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है, तो अंदर ब्रिक लाइनिंग प्रोवाइड की जाती है। यहाँ पे ये है एयर पाइप। इसके थ्रू जो एयर है वो अंदर जाती है। ये पूरी की पूरी एक विंड बेल्ट यहाँ पे बिछाई होती है। विंड बेल्ट के थ्रू अंदर पाइप गए होते हैं, और ये जो होते हैं इनको बोलते हैं ट्यूअर्स। ये जो हैं ये हमने दिखाए हैं, ये ट्यूअर्स हैं। ट्यूअर्स क्या हैं? ये होल हैं जहां से एयर भट्टी के अंदर जाएगी। तो एयर बाहर से विंड बेल्ट के थ्रू होती हुई इन ट्यूअर्स के थ्रू भट्टी के अंदर जाएगी और कंबशन में हेल्प करेगी। तो ये हमारा पूरा एक एयर का मैकेनिज्म है। उसके बाद सबसे ऊपर होता है स्पार्क अरेस्टर। इसको स्पार्क अरेस्टर इसलिए बोला जाता है क्योंकि जब गैसेस बाहर निकलती हैं तो उनके अंदर कुछ बर्निंग पार्टिकल्स होते हैं जो एटमॉस्फेयर को या लोगों को नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो इसलिए इसका यूज किया जाता है ताकि उन पार्टिकल्स को यहीं पे रोक लिया जाए और बाकी गैसेस को बाहर छोड़ दिया जाता है। यहाँ पे ये लगा होता है चार्जिंग डोर। इसको हम चार्जिंग डोर बोलते हैं क्योंकि यहाँ से हम चार्ज को सप्लाई करते हैं। अब जो आपका चार्ज है वो क्या क्या होता है? जो चार्ज है आपका वो होता है पिग आयरन या स्क्रैप आयरन भी आप ले सकते हैं। प्लस यहाँ पे आप कोक को लेते हैं, कोक आप सप्लाई करते हैं। प्लस यहाँ पे लाइमस्टोन को सप्लाई किया जाता है। तो कोक का यूज किस लिए किया जाता है? ताकि हम कंबशन कर सकें। जो हमारा पिग आयरन है उसको हमें पिघलाना है, और लाइमस्टोन का यूज किया जाता है फ्लक्स के तौर पर। तो फ्लक्स के तौर पर इसका यूज किया जाता है। फ्लक्स का यूज क्या होता है? जो हमारा स्लैग बनता है, ये जो फ्लक्स है, लाइमस्टोन है, ये इंप्यूरिटीज के साथ रिएक्ट करता है, और जो हमारी इंप्यूरिटीज हैं उनको स्लैग के रूप में हम बाहर ले लेते हैं। तो इन तीनों चीजों का यूज किया जाता है चार्जिंग के लिए। अब देखते हैं इसके कौन कौन से जोन हैं। तो सबसे पहले नीचे जो सबसे होता है सैंड बेड से लेकर ऊपर ट्यूबर के निचले पार्ट तक, ये होता है वेल। इसको हम बोलते हैं वेल, यानी कि एक तरह का कुआं।
इसके अंदर इसको ये क्यों नाम दिया गया है, क्योंकि जो मोल्टन आयरन है वो पिघल कर यहाँ पे इकट्ठा होता है और फिर इस होल के थ्रू, जो टैपिंग होल है, इससे हम बाहर लेते हैं, तो इसलिए इसको वेल बोला गया है, एक तरह का कुआं बोला गया है। उसके बाद जहाँ पे ये ट्यूअर्स लगे हैं इसको बोल दिया जाता है ट्यूअर जोन, कि यहाँ पे ये जो जोन है, ये जो स्पेस है, ये ट्यूअर्स के लिए है। इससे बिल्कुल ऊपर होता है कंबर्शन जोन। इसके ऊपर क्या है, कंबर्शन जोन होता है। कंबर्शन जोन के अंदर क्या होता है, कंबर्शन जोन के अंदर हमारा जो यहाँ से देखिए एयर सप्लाई हुई, तो एयर के थ्रू ऑक्सीजन आई। अब ऑक्सीजन हमारी रिएक्ट करती है कार्बन के साथ, तो कार्बन के साथ जब वो रिएक्ट करती है तो वो CO2 कार्बन डाइऑक्साइड गैस और हीट के अंदर कन्वर्ट होती है, तो यहाँ पे हमें हीट मिलती है। और जो हमारी इंप्योरिटीज होती हैं वो भी ऑक्सीजन के साथ यहाँ पे रिएक्ट करती हैं, इसलिए इसको ऑक्सीडाइजिंग जोन भी बोला जाता है। तो मान लीजिए मैग्नीज है जो इंप्योरिटीज के तौर पे है, वो भी ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगी और MnO2 प्लस हीट लिबरेट करेगी। इसी तरह से सिलिकॉन है, वो भी ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगी और SiO2 प्लस हीट को लिबरेट करेगी। तो कंबर्शन जोन यानी कि ऑक्सीडाइजिंग जोन में ये हमारी इस तरह की प्रोसेसेस होती हैं और हीट लिबरेट होती है। उसके बाद इसके ऊपर बिल्कुल होता है रिड्यूसिंग जोन। रिड्यूसिंग जोन में क्या होता है, जो रिड्यूसिंग जोन है इसके अंदर जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो हमारी कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन के साथ रिएक्ट करके कार्बन मोनोऑक्साइड बना लेती है। तो यहाँ पे जो है हमें थोड़ा जो टेम्परेचर में रिडक्शन मिलता है, तो इसलिए इसको रिड्यूसिंग जोन बोला गया है। लगभग 1200 डिग्री सेल्सियस यहाँ पे टेम्परेचर होता है, तो रिड्यूसिंग टेम्परेचर होता है, नीचे ज्यादा होता है ऊपर कम होता है, इसलिए इसको रिड्यूसिंग जोन बोला गया है। ये क्यों होता है, क्योंकि देखिए जब आप चार्जिंग डोर से बार बार परत वाइज, जैसे पहले आपने कोक फेंक दिया, फिर आयरन फेंक दिया और फिर लाइमस्टोन फेंक दिया, तो 3 परत उसकी लग गई, तो इस तरह से इस बेड के ऊपर जब परतें जमा होंगी तो टेम्परेचर एक तरह से डाउन हो जाता है। तो और कार्बन डाइऑक्साइड है जो कार्बन के साथ रिएक्ट करके कार्बन मोनोऑक्साइड भी बना लेती है और हीट भी देती है। तो इसके अंदर इसलिए परत वाइज जब इकट्ठा होती हैं तो इसलिए रिड्यूसिंग जोन इसको नाम दिया गया है, क्योंकि टेम्परेचर यहाँ पे डाउन हो जाता है। उसके ऊपर जो हमने रेड कलर में दिखाया है ये होता है मेल्टिंग जोन। मेल्टिंग जोन के अंदर क्या होता है, जो हमारी परत वाइज हमने फेंका है, बारी बारी से परत वाइज फेंकते हैं हम, जैसे कोक फिर आयरन फिर लाइमस्टोन फिर कोक फिर आयरन फिर लाइमस्टोन, इस तरह से परत वाइज फेंकते हैं। तो यहाँ पे मेल्ट होना वो स्टार्ट हो जाता है जो हमारा आयरन होता है, और मेल्ट होके वो नीचे की तरफ जाता है और नीचे हम टैप होल से उसको बाहर ले लेते हैं। तो ये मेल्टिंग जोन है क्योंकि यहाँ पे आयरन पिघलता है, यहाँ पे काफी ज्यादा टेम्परेचर होता है, लगभग 1600 डिग्री सेल्सियस तक का टेम्परेचर होता है, लगभग 1600 डिग्री सेल्सियस तक का टेम्परेचर होता है जहां पे पिग आयरन पिघल जाता है। उसके बाद ऊपर होता है हमारा प्री हीटिंग जोन। प्री हीटिंग जोन क्या होता है कि जो हमारी परत वाइज हम फेंक रहे हैं चार्जिंग डोर के नीचे तक, ये परत वाइज इकट्ठा होता जाता है। जैसे ही यहाँ पे हीट लिबरेट होती है तो फर्नेस के अंदर पहले ही जो भट्टी है गर्म होती है, तो जैसे ही हम चार्ज को अंदर फेंकते हैं तो वो प्री हीट हो जाता है, पहले ही वो गर्म हो जाता है काफी हद तक। तो इसलिए इसको प्री हीटिंग जोन बोला गया है, क्योंकि यहाँ पे प्री हीट होता रहता है चार्ज, क्योंकि भट्टी गर्म रहती है। उसके बाद आता है स्टैक, इसको बोलते हैं स्टैक, ये है स्टैक जोन। स्टैक जोन के अंदर क्या है कि जो भी हमारी गैसेस हैं बर्न होने के बाद यहाँ से बाहर जाएंगी स्टैक जोन के थ्रू, और स्पार्क अरेस्टर में वो जो बर्निंग पार्टिकल्स हैं उनको पकड़ लिया जाएगा और गैसेस को बाहर निकाल दिया जाएगा। तो इस तरह से स्पार्क अरेस्टर के थ्रू जो बर्निंग पार्टिकल्स हैं वो कैच होके बाकी गैसेस बाहर चली जाएंगी। तो ये जोन्स और ये पार्ट्स होते हैं हमारे क्यूबोला फर्नेस के अंदर। स्टार्टिंग के अंदर क्या करना होता है, इसके अंदर यहाँ पे देखिए वुड पार्टिकल्स रखे जाते हैं, जो वुड के जो लकड़ी के छोटे छोटे टुकड़े हैं वो रखे जाते हैं, और कोक भी उसके अंदर डाला जाता है, उसको बाहर से इग्नाइट किया जाता है, स्टार्टिंग में भट्टी को गर्म किया जाता है। तो उसके बाद ये सारे जो जोन्स हैं वो तय वाइज पहले कोक का, फिर उसके बाद परत वाइज इसको स्टार्ट किया जाता है भट्टी को, और लोहे को पिघलाया जाता है। तो इस तरह से क्यूपोला फर्नेस वर्क करती है। तो ये थी क्यूपोला फर्नेस। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और ज्यादा अपडेटेड वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक यू।